दोस्तों, अगर आपके घर पर लगा हुआ सीलिंग फ़ैन चलाते वक्त घरघराहट और चूँ चूँ की आवाज़ करता है, तो इस आवाज़ को आप पंखे को बिना रूप से नीचे उतारे कैसे ठीक कर सकते हैं कुछ ही मिनटों में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले मैं दोस्तों आपको अपने सीलिंग फ़ैन की आवाज़ सुना देता हूँ कि इस सीलिंग फ़ैन को ऑन करते वक्त ये कैसी आवाज़ कर रहा है। तो जैसे कि आप वीडियो में सुन पा रहे होंगे, इस टाइप की दोस्तों चूँ चूँ की आवाज़ हमारे सीलिंग फ़ैन में आ रही है जब हम इसे ऑन कर रहे हैं या चला रहे हैं। चलिए अब हम सीलिंग फ़ैन को ऑन करते वक्त ये जो चूँ चूँ की आवाज़ आ रही है इसे कैसे ठीक करना है ये जान लेते हैं। तो सीलिंग फ़ैन में से चूँ चूँ की आवाज़ जो आ रही है इसे ठीक करने के लिए सबसे पहले हमें पंखे के पास तक पहुँचना होगा। तो पंखे तक पहुँचने के लिए दोस्तों आप एक स्टूल और एक मौजूद स्टेयर की हेल्प ले सकते हैं। तो हम इस चेयर की हेल्प से अपने रूफ में जो लगा हुआ फ़ैन है यहाँ तक पहुँच गए हैं। तो सबसे पहले हम जो पंखे की कैप है जो इसके ऊपर लगी हुई है इसे स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने कैप जो है अपने पंखे के ऊपर जो लगी थी वो ऊपर कर ली है। अब दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर जो पंखे की ऊपर जो बेरिंग लगी होती है यहाँ पे जो ऑयलिंग होती है वो सूख गई है, जिस कारण इस सीलिंग फ़ैन में से चलाते वक्त बहुत ज़ोर ज़ोर से चूँ चूँ की और गड़गड़ाहट की आवाज़ आ रही है। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट चीज़ और भी बता देता हूँ, जब भी आप पंखे का कोई भी इलेक्ट्रिक का काम करें तो यहाँ पर स्विच पहले ऑफ़ कर लें, ये ज़रूर चेक कर लें। तो जैसे कि हमने यहाँ पे काम करते हुए स्विच ऑफ़ कर रखा है और अपने साथ एक हेल्प के तौर पर एक बंदे को भी अपने साथ रख रखा है। तो आप भी ये जब काम करें, क्योंकि ऊपर सीढ़ी पे चढ़ के काम करना होता है, तो अपनी सेफ्टी का ज़रूर ध्यान रखिए। दोस्तों हमारे सीलिंग फ़ैन में ऑन करते वक्त जो चू चू की आवाज़ आ रही है उसका रीज़न ये है कि पंखे के टॉप साइड में जो बेयरिंग लगी होती है उसकी ऑयलिंग सूख गई है। तो अब हमें क्या करना है, किसी भी टाइप का ऑयल जो मशीन में यूज़ किया जाता है ऑयलिंग के लिए वो या फिर मोबिल ऑयल वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम ऑयलिंग के लिए मोबिल ऑयल का यूज़ कर रहे हैं। दोस्तों सीलिंग फ़ैन में ऑयलिंग करने के लिए हमने मोबिल ऑयल का डिस्पेंसर ले लिया है। तो ये जो मोबिल ऑयल का डिस्पेंसर है दोस्तों ये काफ़ी हेल्पफुल आइटम है। इसमें आप तेल को स्टोर कर किसी भी मशीनरी में इजीली जो ऑयलिंग कर सकते हैं। तो इसकी भी हमने एक अनबॉक्सिंग की वीडियो बनाई है जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। तो चलिए ऑयलिंग कैन के डिस्पेंसर से हम अपने सीलिंग फ़ैन में ऑयलिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों ये टॉप साइड की बियरिंग है हमारे सीलिंग फ़ैन की, उसमें हम ऑयलिंग कर रहे हैं ऑयलिंग कैन के डिस्पेंसर की हेल्प से। तो दोस्तों काफ़ी हेल्पफुल ये जो प्रोडक्ट है जो हम आपको बता रहे थे ऑयलिंग कैन डिस्पेंसर, इसकी जो नॉब होती है दोस्तों आपका जहाँ पे हाथ भी नहीं जा सकता ऑयलिंग करने के लिए, तो ये नॉब की हेल्प से आप कोने कोने पर भी ऑयलिंग कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमने सीलिंग फ़ैन की बियरिंग में अच्छी तरीके से ऑयलिंग कर दी है, जितनी करनी चाहिए थी हमें, ज़्यादा भी नहीं करनी, जितनी रिक्वायरमेंट है ऑयलिंग की आप उतनी ही करेंगे। तो नॉब का दोस्तों ये फ़ायदा होता है कि ये बिल्कुल अच्छी तरीके से ऑयलिंग कर देती है, जितना आप हाथ से नहीं कर सकते, किसी और चीज़ से नहीं कर सकते। और दोस्तों इस ऑयलिंग कैन की सबसे खास बात ये है कि आपको जिस पॉइंट में पर्टिकुलर पॉइंट में ऑयलिंग करनी है उसी पॉइंट पे होगा और तेल का जो वेस्टेज है वो भी बच जाता है ऑयलिंग करते वक्त। अब फाइनली दोस्तों हमारी सीलिंग फ़ैन की ऑयलिंग कंप्लीट हो गई है। अब मैं आपको अपने सीलिंग फ़ैन को ऑन करके दिखाता हूँ और इसकी आवाज़ सुनाता हूँ कि अब ये आवाज़ कर रहा है या नहीं कर रहा किसी भी टाइप की। तो ये यहाँ पर हमने पंखा स्टार्ट कर दिया है। तो पहले दोस्तों आप स्लो चलाएंगे, उसके बाद इसकी स्पीड बढ़ा देंगे जो कि जो हमने ऑयलिंग की है वो बेयरिंग में अच्छी तरीके से इंसर्ट हो जाए और रम जाए उसमें। तो ये हमारे फ़ैन की स्पीड हमने तेज़ कर दी है और गाइस आप देखेंगे यहाँ पर आपको बिल्कुल भी जो पहले आवाज़ आ रही थी चू चू की वो किसी भी टाइप की आवाज़ नहीं आ रही है। दैट मीन्स हमारा जो है पंखा बिना नीचे उतारे ये इसकी आवाज़ की प्रॉब्लम ठीक हो गई है। दोस्तों इस तरीके से आप अपने सीलिंग फ़ैन को बिना नीचे उतारे अपने आप घर पर खुद से ही उसकी पंखे की चू चू की आवाज़ को ठीक कर सकते हैं। आई होप कि दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी और आपको पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो और हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। चलिए दोस्तों अब हम आपको मिलते हैं अपनी किसी नई और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।